आदमी ने एक डंडा मारा तो भेड़ खाल से बाहर आ गई। ये क्या हो गया? दरअसल यह सपनों की दुनिया है। यह छोटी बकरी लंबा कुत्ता बनने का सपना देखती है और लंबे कुत्ते में बदल जाती है। यहाँ मुर्गी भी तोता बनने का सपना देखती है। अगले पल ये आधी मुर्गी आधा तोता बन जाती है। यह मुर्गी भी इल्ली बनने का सपना देखती है तो इल्ली की तरह इसके भी ढेर सारे पैर आ जाते हैं। बवाल चीज है बे। जब बदबूदार अंडों की समस्या होती है तो यह ऐसी मशीन बन जाती है जिससे बदबूदार अंडा अलग हो जाता है। यह मुर्गा तो गलती से ATM बनने का सपना देख लेता है, जिस कारण इसका हैंडल दबाते ही इसके अंदर से अंडे निकलने लगता है। दब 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 दब। यह गाय मोटी पूंछ का सपना देखते हैं, जिसका इस्तेमाल करके यह मक्खी और मच्छरों को